वीडियो को लाइक अरे सब्सक्राइब इसका तो करते भविष्य जाना और दिखने लगा। वीडियो लास्ट बाप तक रे, देखना भाई। ये बदमाश तो शादी के बाद मुझे मार मार कर चोमू बना देगा। नहीं घोचू, ये लो अपनी डायमंड रिंग और यहाँ से निकल। अच्छा हुआ खेवड़ी, तुझे पहले ही पता चल गया, नहीं तो तुझे मार मार कर भरता बना देता। अब तो मैं अंबानी के बेटे से ही शादी करूंगी। जानू, ये लो पैसे और डायमंड की बड़ी रिंग। देखो अरे भाई, इसकी इसमें माँ का, क्या इसका भी डायमंड का भविष्य वो दिखने लगा लगा। दिया। ये खिचड़ू तो शादी के बाद किसी छमिया के साथ रातें रंगीन करेगा और मेरे मुंह पर पैसे फेंक कर निकाल देगा। चल निकल खिचड़ू, तुमसे तो मैं कभी शादी नहीं करूंगी। चल अब मेरा रिंग वापस कर। तेरी जैसी चिमकांडी लड़कियां तो रोज पट जाती हैं। क्या गरीब लड़के तुम मुझसे शादी करना चाहोगे? अरे हाँ रानी, रुकना, मैं भी अपनी प्लास्टिक की अंगूठी पहनाता हूँ। तो दोस्तों, अब इसका गरीब का भविष्य देखने से पहले रुक जा बेटा, मुझे पता है तेरे मोबाइल में जादू काम नहीं कर रहा। जादू करने के लिए सबसे पहले इस लाइक वाले बटन को दबाना है, उसके बाद इस सब्सक्राइब वाले बटन को दबाना है, फिर इस शेयर वाले ऑप्शन पर जाकर इस व्हाट्सएप वाले बटन पर दबा कर रखना है। देखो बेटा, जादू हो गया। अगर विश्वास नहीं है तो एक बार करके देखो। दोस्तों, यह लड़का गरीब नहीं भाई बल्कि देखो, यूएस ये का बहुत लड़का बड़ा तो बिजनेसमैन बहुत है अच्छा और ये मुझे भाई, रानी इस बनाकर लड़की को रखेगा। वहाँ भी ले जा रहा है।